कैंसिल है। कैंसिल है। कहाँ जाए? ये होगा। इनको बोल देना बाप का है वो बोल दो। क्या बोल? चल गई है पुलिस वाला तुमको देखिए रहा है। गाड़ी वाले सबसे पहले लाठी हम ही को तोड़ेगा। अरे खस्सी काटो ना जल्दी। इतना बुरा स्थिति। मेरे बोलने पे ये चिकन क्या क्या कौन बच्चा छोड़ दिया? मेरे बोलने पे बेचारे का दिन बन गया। सही में मूडे खराब हो गया चला आया मतलब कैंसिल है। पहले देखना फिर उतारना उतारना है यहाँ। चल तो मार के चलिए ना काम है उसको विदा करना है ना। चलिए चलो। अरे वहाँ दोबारा करो। ये जरूरी नहीं है। ये जरूरी है। अच्छा